पहले जब नेविगेशन हो रही होती तो किस तरह पता चलता था कि लैंड हमारे करीब है। तो ये देखें, ये जो सी बर्ड्स है ना, ये सी बर्ड्स, इससे पता चलता है कि लैंड बहुत करीब है। क्योंकि पहले जो लोग थे उसमें ये रडार एग्डिस ये चीज़ें नहीं होती थी, तो लोगों को कैसे पता चलता था कि लैंड हमारे करीब है। तो दिन की नेविगेशन ये जो सी बर्ड्स है ना, ये बताते थे। वो देखें, वो सारे सी बर्ड्स हैं। तो हमारे राइट हैंड साइड पे भी और लेफ्ट हैंड साइड पे पहाड़ियाँ आपको नज़र आ रही हैं। तो ये वो पहाड़ियाँ, क्योंकि हम लैंड के बहुत करीब हैं, तो लैंड पे ये सी बर्ड्स और ये ऐसी चीज़ें काफ़ी हमारे शिप के बाद आती हैं। तो वो देखें, वो जो साथ हमारे एक शिप जा रहा है। तो भाई